आप में से काफ़ी सारे दोस्तों ने मुझसे एक सवाल पूछा कि हमारा गीज़र जब हम चालू करते हैं तो उसमें से आवाज़ आने लगती है और यही आवाज़ कुछ दिनों के बाद में बहुत ज़्यादा तेज हो जाती है। इसका क्या कारण है? देखिए, इसका एक ही कारण है, उसमें स्केलिंग जमना। उसमें पानी गर्म कर करके उसके अंदर स्केलिंग जम जाती है, जिसे हम नमक भी कहते हैं, क्योंकि पानी के अंदर खारापन होता है और उसके वजह से जो है स्केलिंग जम जाती है, जिसकी वजह से आपको ये आवाज़ सुनाई देती है। अगर स्केलिंग की वजह से पाइप भी ब्लॉक हो जाते हैं तो उसके वजह से जो है गीज़र फट भी सकता है। तो ये नुकसानदायक है। जब भी आपके गीज़र में आवाज़ आने लगे तो उसकी तुरंत सर्विसिंग करा लीजिए। उसके अंदर जितनी भी स्केलिंग जमी हुई है पूरी साफ करवाइए और उसी के बाद में उसे इंस्टॉलेशन करवाइए। और ध्यान रखिए, स्केलिंग की वजह से एलिमेंट रॉड भी जो है खराब हो जाती है और कुछ टाइम के बाद में वो फूट जाती है, जिसकी वजह से करंट लगने का भी खतरा होता है। इसलिए जब भी आपके गीज़र में आवाज़ आने लगे कुछ टाइम के बाद में तो उसकी सर्विसिंग जरूर करा लीजिए, क्योंकि वो सर्विसिंग आपसे मांग रहा है। क्या इससे पहले आपको ये बात पता थी? नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। और हाँ, इंटरेस्टिंग बात यह है, अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो आपको हमेशा मिलते रहेंगे। थैंक यू सो मच।